हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। एक HDMI केबल है जो 5 मीटर लंबी है। तो हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका रिव्यू देंगे कि ये कैसी है कैसी नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी अनबॉक्सिंग। ये हमने फ्लिपकार्ट से मंगवाई है और ये 300 रुपये में आई है। और हम इसका यूज करने वाले हैं हमारे पास है सोनी का एक स्मार्ट टीवी। उसको कनेक्ट करेंगे हमारे सोनी के होम थिएटर से। तो उसके लिए हमने ये वाली केबल मंगवाई है। और अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो इसके बॉक्स के अंदर निकलता है, ये है देखो, काफ़ी बड़ी है ये तो। टेराबाइट में चलती है। हाई क्वालिटी केबल, अल्ट्रा स्पीड, हाई क्वालिटी टेक्नोलॉजी, 4K 3D HDMI ARC। और पीछे की तरफ है इसमें पूरा इलेक्ट्रोलाइन का है। और ये सब लिख रखा है इसमें, देखो ये सब है हाई क्वालिटी टेक्नोलॉजी। इस पे MRP है 499 का, लेकिन हमने फ्लिपकार्ट से मंगवाया, हमें पड़ा ये 300 में। चलिए इसको निकालते हैं। ये है हमारी केबल, देखिए यहाँ से अभी पूरी लॉक थी दोनों साइड से। तो ये है देखो, ये लॉक है। ये HDMI का एक साइड का पोर्ट है और ये दूसरी साइड का पोर्ट है। हम इसको कनेक्ट करेंगे हमारे टीवी से। हम इसकी लेंथ देखते हैं एक बार खोल के। तो ये हमने खोल ली है हमारी HDMI केबल। देखो 5 मीटर लंबी है ये। और अब हम इसको कनेक्ट करने जा रहे हैं अपने टीवी और होम थिएटर से। ये हमारे टीवी का पोर्ट है HDMI 2। अभी हम इससे कनेक्ट करेंगे अपने होम थिएटर को। ये हमने टीवी की कनेक्ट कर दी। अब हम होम थिएटर से कनेक्ट करते हैं। और ये हमारे होम थिएटर का HDMI पोर्ट है, इससे हम कनेक्ट करते हैं। ये हमने कनेक्ट कर दिया है HDMI केबल। अब हम टीवी चला के और आपको दिखाते हैं। ये देखो हमारा टीवी कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे टीवी चल रहा है और ये साउंड में आवाज़ आ रही है। ये टीवी कनेक्ट कैसे वो मैं आपको पूरी सेटिंग दूसरे वीडियो में बताऊंगा। ये देखो हमारा रिमोट की सेटिंग है। ये रिमोट है, ये उसका है थिएटर का, होम थिएटर का। और ये वाला है नेटफ्लिक्स वाला, ये वाला है सोनी का। तो हमने कनेक्ट किया है। अब इसी से सब सेटिंग हो रही है, इसी से पूरा चल रहा है। तो दोस्तों ये मैंने कैसे किया, इसकी पूरी सेटिंग मैं अगले वीडियो में बताने वाला हूँ।